हे गाइज वेलकम टू माय अनदर व्लॉग गाइज आम बाहरी रेडी गलु आउ सांग को तो धरिक पलि आसलु पिकअप करदेली आउ गोटे आगू जबार अच्छी आगे भी 4-5 जन सांग अच्छे से पिकअप करवा आउ जा बुलाप फुल एंजॉय करवा चलते गाइज ब्लॉग रे पूरा बने रहिबे। हे गाइस एबे आमे पहुँची गलुनी आउ फंटा लोग भी आसीगलानी एबे सीधा जीवा एठी तो आसलु बुली बुली तो भिड़ भिड़ किसी ना तो ये जगह तो आपको देखिबेनी तो से एबे जीवा आउ गोटे जगह को ब्लॉग करिया सेठी फुल एंजॉय करिया गाइस तो टिके सपोर्ट फपोर्ट करिबा बेकार तो फालतू आसी ना जो तुझे यार दिल में बजी गिटार हे वो गुट्टी पप्पी ना टेक मी भाई मैंने देखा ए तो सांग मान सहित आसगलु से गाधी बाधे पूरा रेडी गले और से ऊपर थे चलो पाखक जी गाई देखुए सांग मान पाक पहुँची गलु ए फोटो उठार व्यस्त अच्छे मैंने फोटो शूट करेंगे आउ आप तो देखुए ऊपर तो सांग मैंने फोटो उठार व्यस्त आम तो तले अच्छे तले फोटो उठा भाई मैंने देख पारे चल चल तो थकी गलुनी एबे बसचु 2 जन समय तो फोटो उठा खत्म है नहीं आउ 2 जन बसचु एबे जीवु आगू आगे जाकर खाया पीवा किसी करार अच्छी होटेल में खाई सारापर जा नेक्स्ट लोकेशन को नेक्स्ट लोकेशन देखा जहाँ हे भाई मैंने देख पारे एम से जो मैंने आसते सांग मैंने कंटा लोग तो आगू पड़े आम रिटर्न हो रिटर्न सारापर नेक्स्ट जो लोकेशन को कही से जबार अच्छी आउ देखुए आसुँच भाज मैंने देखा देखिए एंजॉय करो One hour later. गाइस एबे नेक्स्ट लोकेशन को जीवा फर्स्ट लोकेशन तो सरला नेक्स्ट लोकेशन गला पर सेठी वीडियो बनवा ए गाइस देखो से पड़िले शायद पड़े आकु चल पड़ चल मोरला में काम का करन बाड़ा
भाई मैं देखते तो पढ़ी सारा तो भिडियो बनैलानी ताको नहीं जाऊँ मेडिकल मेडिकल देखा मेडिकल देखा सारापर घर टे छाड़देवा आम घर छाड़ देखी आम फिर से पछक आसवा पड़ो और मेडिकल तो पाइलुनी एवं मेडिकल माने भिड़ थी भिड़ थी नेक्स्ट लोकेशन को ये क्लिनिक क्लिनिक इंजेक्शन मारदेवा तापर जावा आम लोकेशन को से पिला को छाड़देवा घरे चल भाई मैंने रूम रे छाड़देलु आम ए फेरीगलु आउ जो सांग मैंने आसते से भी छाड़देलु से अलग रास्ते पड़े आम ए जा मो रास्त रास्ते गला बड़े गोटे वाटरफल पाई आम से वाटरफल देखा करवा आ वाटरफल आपको देखईदेबू आउ जो जगह जावा तो से जगह जाइलानी फिर भी यही जगह गले देखईदेबू आपको आगे देखा न्यू वाटरफलटा फिर से किसी है पार पार तो हो जापे नेक्स्ट ईयर पाखापाखि देखा रास्ता तो आम जाइन के फास्ट टाइम कहते जहाँ शुणी दुकान से दुकान जावाई पूरा पहाड़ चढ़े भाई मैंने देखो तो बहुत ठंडा तो लगुच तो से तो छाड़ी रास्ते पलि आसलु ट्रिटमेंट काम तो खत्म हो सारापर भिड़ तो मन पारे जो मैंने काम कर जो लोकेशन देखा तो देखी पार्लु नहीं फिर भी गाड़ी सरी माफ करदे आउ भिडियो टे सेयार करदे गाड़ी रास्ता आप एंजय करूँ चलू गाड़ी भाई देखुवे जो जगह को आम जावाई कहूँ से जगह तो पहुँची गलु पहुँचीगला चलतु गाई से जगह को पूरा जा आठ मुझे गीत लगे गीत को पूरा एंजय करूँ आ चलतु गाई देखा से वाटरफल पाखापाखि संध्या टाइम टा बहुत ठंडा भी लगलानी आउ जा सीधा जल्दी जल्दी देखा सारापर सीधा पड़ेगा आम जगह को जगह देखा पूरा फोटो मस्त देखते आम कईजोड़ा वाटरफल तो पहुँची आसलुनी कई रास्ता तो आपको देखल फुल रास्ता देखा तो छोट वाटरफल फिर भी ए नुआ नुआ रास्ता सब पार्क फार्क हो नेक्स्ट भाई देखते तो एटिकार व्यू मस्त अच्छे पूरा आउ संध्या बेलटा फिर भी व्यूटा फिर भी मस्त लगुच आउ पूरा आसतु ठीक टाइम रे पूरा व्यूटा भी एंजॉय करेंगे आउ चलते गाइस वाटरफल पाखापाखि
ସେଠି ତ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ପାରିଲୁନି ସେଇ ଆକ୍ସିडेଣ୍ଟ ପାଇଁ। ଆଉ ଆସିକିନା ଘରେ ଭଏସ୍ ଫଏସ୍ ଦେଇଛୁ, ଯାହା ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ ଏଡ଼ିଟ୍ ଫେଡ଼ିଟ୍ କରିକିନା ଫ୍ରି ଭଏସ୍ ଫଏସ୍ ଦେଇକିନା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିଦେଇଛି ଭିଡ଼ିଓଟା। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓଟା ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଥିବ ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ବାଏ ବାଏ ଗାଇସ୍, ନେକ୍ସଟ